अगर रात के टाइम आपके अलमारी के अंदर से जोर जोर से आवाज आए तो बेहतर यही होगा कि आप अलमारी के पास मत जाना। लेकिन भाई अलमारी के अंदर कोई फंसा भी तो हो सकता है। हाँ हो सकता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, बताता हूँ क्यों। लेकिन उससे पहले जरा इस प्यारी सी बिल्ली को देखो। अगर आपको इसकी मासूमियत अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और जरा इस लाचार बिल्ली और इसके बच्चे को देखो। अगर आपको इनके लिए बुरा लग रहा है तो कमेंट में लाल दिल भेज के वीडियो को शेयर कर दो, ताकि इनकी कोई मदद कर सके और आके इन्हें अपने घर ले जाए। तो अलमारी के अंदर ऐसा क्या है आप खुद देख लो।